हाय फ्रेंड्स, मैं हूं शिवकाशी, आपका दोस्त। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आपको आज बताने जा रहा हूं कि कैसे माइक्रोमैक्स कैनवास Q413 के सेट में रिंगटोन सेट करें। बहुत ही इजी वे है फ्रेंड्स, वेरी सिंपल वे है। पहले तो ऑल ऐप्स में जाइए, फिर सेटिंग में जाइए। सेटिंग में आने के बाद से साउंड एंड नोटिफिकेशन, यहाँ पे फ्रेंड्स आपको एक जनरल एंड रिंग वाइब्रेट का ऑप्शन मिलेगा, जिसके साइड में इसकी सेटिंग दी है, इस पर क्लिक कीजिए। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिख गया फ़ोन रिंगटोन डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड। फ़ोन रिंगटोन में फ्रेंड्स अब जाइए, आप इसमें जो मोबाइल के साथ आता है रिंगटोन वो भी ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज अपना मोर रिंगटोन पे क्लिक कीजिए। आपके मोबाइल में जो भी सॉन्ग्स होगा वो भी आप अपने रिंगटोन पे लगा सकते हैं यहाँ से। उसके बाद से सिलेक्ट करने के बाद से फ्रेंड्स उस पर बस ओके का बटन क्लिक कर देना है, सिलेक्ट कीजिए एंड ओके फ्रेंड्स, अगेन ओके फ्रेंड्स। यू कैन ऑल्सो फ्रेंड्स अपना नोटिफिकेशन चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आने के बाद से यहाँ पे सेम प्रोसेस, मोर रिंगटोन्स कोई भी साउंड लगा दीजिए। मैंने जैसे यहाँ लगाया है फोटो, ओके फ्रेंड्स, ओके फ्रेंड्स। हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, सब्सक्राइब कीजिएगा, और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स।